ठीक है इस कल राती बहुत ज़्यादा रेन होने करके विंड होने करके अब 2 ट्री इतने पिछे डिग गए हैं। एक साढ़े वाली साइड ते हाँ डिग्गा उधर पिछे डिगे है। नाउ वी आर ट्राइंग टू क्लीन इट अप। हाँ इन्होंने हुण असीं कट दिते हैं, कट कट के चक रहे हैं। अद्धे तो साढ़े इधर बूटियां ते भी डिगे है। इधरों पिछे उत्तों डिग्या ट्री आ पिछली साइड तो डिग के ना ते आ फेंस के उत्ते सारा डिग गया। इधरों भी आ फेंस भी इधरों टुट गई है डिग गई ते आ अद्धा ट्री है इधर वाली साइड ते डिग गया।